आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा जोशांदा बताऊंगा जिसकी मदद से आपकी खांसी, नज़ला, जुकाम और बदन दर्द की समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी। यह जोशांदा हमारा पीढ़ी दर पीढ़ी से चला आ रहा है। मेरे वालिद साहब अक्सर मरीजों को दिया करते थे। मैं हूं हकीम इरशाद, आप देख रहे हैं हेल्दी गोल्डन लाइफ यूट्यूब चैनल। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक ही गुजारिश है कि वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। और ये नुस्खे में जड़ी बूटियों के नाम जो है यूनानी है, इसमें आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, आप इनको नोट कर लेना और पंसार के यहाँ से आपको मिल जाएंगे। इसमें सबसे पहली चीज़ लेनी है आपको गुल बनफसा 3 मासा, गाजबान 2 मासा, बादियान 3 मासा, उन्नाब 15 दाने, असलसूस 3 मासा, मुनक्का 7 दाना, सपिस्तान 9 मासा। एक बार फिर से सुन लीजिए, गुल बनफसा 3 मासा, गाँव जुबान 2 मासा, बादियान 3 मासा, उन्नाब 15 दाने, असलसूस 3 मासा, मुनक्का 7 दाना, सपिस्तान 9 मासा। इन सब जड़ी बूटियों को दरदरा कूटकर उन्नाब की गुठली निकाल लेंगे। दरदरा कूटकर छेद कर शाम को पानी में भिगो देंगे। इतना ये एक ही नुस्खा है, एक दिन में, मतलब ये बात कंफ्यूज ना हो, ये है एक ही जोशांदा है ये। इसको पानी में भिगो देंगे रात को, हल्का सा छेद कर, और इनके उन्नाब की गुठली निकाल देंगे। पानी में भिगोने के बाद रात भर रखा रहने देंगे। ज़्यादा पानी में नहीं भिगोना, जितना पानी आपको इस्तेमाल करना है उतने में भिगोना है। सुबह को आप इसको गर्म करेंगे, बॉयल करेंगे। बॉयल करने के बाद इसको निचोड़ कर छान लेंगे। शरबत बनफसा इसमें 2 तोला मिलाना है, यानी कि 20 ग्राम मिलाना है। इसको मिलाकर आप पी लेंगे। और जिन लोगों के पास शरबत बनफसा नहीं है वो इसमें शक्कर मिला के पी सकते हैं या बिना शक्कर के भी पी सकते हैं। बहरहाल इसका इस्तेमाल आप 8-10 दिन 15 दिन करें, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये आपके कफ की समस्या को जड़ से ख़त्म कर देता है। आपकी खांसी, नज़ला, जुकाम और बदन दर्द जैसी समस्याओं का इससे समाधान हो जाता है। वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अभी तक यदि आपने हमारे चैनल हेल्दी गोल्डन लाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे ऐसे ही आने वाले ख़ास नुस्खे आपको लगातार मिलते रहें।